Good morning all of you. Class LKG, subject English. Dear students, in English subject, today we will do sound of A. बच्चों, इंग्लिश के रिवीजन वर्क में आज एक बार फिर हम करेंगे साउंड ऑफ ए. BAG बैग, JAM जैम, CAR कार, BAD बैड, BAT बैट, VAN वैन, MAD मैड, TAP टैप, DAM डैम, MAN मैन, CAT कैट, FAN फैन. ओके, एक बार फिर रिपीट करते हैं. BAG बैग, JAM जैम, CAR कार, BAD बैड, BAT बैट, VAN वैन, MAD मैड, TAP टैप, DAM डैम, MAN मैन, CAT कैट एंड लास्ट है FAN फैन. ओके, थैंक यू.